नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल जरा हट के। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया टॉपिक लेकर आया हूँ। शास्त्रों के अनुसार जानिए छींक से जुड़े कुछ शकुन व अपशकुन विचार। मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारा YouTube चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम इसमें बहुत बढ़िया टिप्स और जानकारी लेके आते हैं। हम इसमें रोज़ एक नया वीडियो लेकर आते हैं जो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। हमारे समाज में छींक को शकुन अपशकुन से जोड़कर देखा जाता है। बचपन में हम सभी ने देखा होगा कि जब किसी को छींक आती है तो दादी माँ छींक से जुड़े शकुन अपशकुन के बारे में हमें बताती थी। आज हम आपको ऐसे ही छींक से जुड़े कुछ ऐसे ही शकुन अपशकुन के बारे में बता रहे हैं। यदि घर से निकलते समय कोई सामने से छींकता है तो कार्य में बाधा आती है। अगर एक से अधिक बार छींकता है तो कार्य सरलता से होता है। यदि कोई व्यक्ति दिन के प्रथम पहर सुबह 6 बजे से 9 बजे तक पूर्व दिशा की ओर छींक की ध्वनि सुनता है तो उसे अनेक कष्ट झेलने पड़ते हैं। दूसरे पहर 9 बजे से 12 बजे तक सुनता है तो शारीरिक कष्ट, और तीसरे पहर दोपहर 12 बजे से 3 बजे में सुनता है तो दूसरे के द्वारा स्वादिष्ट भोजन की प्राप्ति, और चौथे पहर दोपहर 3 बजे से शाम के 6 बजे तक अगर वो छींक सुनता है तो किसी मित्र से मिलना होता है। शकुन शास्त्र के अनुसार किसी प्रवासी के जाते समय कोई उसके बाईं ओर छींकता है तो यह अशुभ संकेत है। अगर जरूरी ना हो तो ऐसी यात्रा टाल देनी चाहिए। कोई वस्तु खरीदते समय यदि छींक आ जाए तो खरीदी गई वस्तु से लाभ होता है। सोने से पहले और जागने के तुरंत बाद छींक की ध्वनि सुनना अशुभ माना जाता है। नए मकान में प्रवेश करते समय यदि छींक सुनाई दे तो प्रवेश स्थगित कर देना ही उचित होता है, या फिर किसी योग्य ब्राह्मण से इसके बारे में विचार कर ही घर में प्रवेश करना चाहिए। व्यापार आरंभ करने से पहले छींक आना व्यापार में सफलता का सूचक है। कोई मरीज यदि दवा ले रहा हो और छींक आ जाए तो वह शीघ्र ही ठीक हो जाता है। यदि घर से निकलते समय कोई सामने से छींकता है तो कार्य में बाधा आती है, लेकिन एक से अधिक बार छींकता है तो काम आसानी से पूरा हो जाता है। शकुन शास्त्र के अनुसार भोजन करने से पहले छींक की ध्वनि सुनना अशुभ माना जाता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो या आपको इससे कुछ जानकारी मिली हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और यदि आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और इसी तरह की बढ़िया और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।